दोस्तों आज हमारे पास है डाई हार्ट शो सेल में। ये क्रैंक हो रहा है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो स्कैनर के बगैर हम कैसा गाड़ी को चेक करेंगे? अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है तो कैसा हम इसको चेक करेंगे स्कैनर के बगैर कि इसमें क्या मसला है? तो सबसे पहले हम फ्यूल पंप को चेक करते हैं कि फ्यूल मसला है गाड़ी में या इलेक्ट्रिक मसला है। तो सबसे पहले ये ऊपर जो इंजेक्टर का कवर है, फिल्टर कवर, इसको ओपन करते हैं। तो स्कैनर के बगैर हम कैसे इसको डायग्नोस करते हैं? कोई भी गाड़ी अगर स्टार्ट ना हो तो आपने यही तरीका इसका आजमाना है। तो ये गाड़ी क्रैंक हो रहा है और स्टार्ट नहीं हो रहा है। चेक इंजन लाइट भी आ रहा है इग्निशन स्विच आने के टाइम, ऑन करने के टाइम। तो सबसे पहले ये कार्बोरेटर क्लीनर स्प्रे इसके अंदर थोड़ा थोड़ा डालेंगे। ये कार्बोरेटर जो स्प्रे है कार्बोरेटर को क्लीन करने वाला, या फ्यूल डालेंगे, ये भी सही है और फ्यूल भी सही है। इसके अंदर थोड़ा डाल के और गाड़ी को सल्फ मारेंगे। अगर गाड़ी स्टार्ट हो गया तो इसका मतलब है फ्यूल पंप में इशू है या फ्यूल पंप के वायरिंग में इशू है। तो और अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं हुआ तो कोई दूसरा इशू है। अभी इसको चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप। हाँ, तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है, इसमें फ्यूल का इशू नहीं है। अभी आते हैं इलेक्ट्रिक की तरफ। इग्निशन कॉइल, इसका मेन वायर चेक करेंगे कि इसमें इग्निशन वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी हमने स्विच ऑन कर दिया है और देखते हैं कि इसमें इग्निशन वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। इसका पिन नंबर 1 भी पॉजिटिव है और लास्ट वाला पिन जो है वो नेगेटिव है। ये नेगेटिव वाला है पिन है, ये नेगेटिव का पिन है। तो ये नेगेटिव है और इसका जो पिन 1 है ये पॉजिटिव है। अभी हम पिन 1 में इसका पॉजिटिव करंट चेक करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें पॉजिटिव करंट नहीं आ रहा है। तो इसका मेन कहाँ पे कनेक्शन ख़राब है, फ्यूज़ ख़राब है। अभी चेक करते हैं फ्यूज़ स्टेप बाय स्टेप। तो इसका इंजन का लाइट भी आ रहा है, इसका मतलब है EFI फ्यूज़ सही है, कंप्यूटर सही है, इंजन कंप्यूटर परफॉर्म कर रहा है। तो अभी देखते हैं इसका अभी फ्यूज़, क्योंकि जो इसका इग्निशन कॉइल है इसमें पॉजिटिव नहीं आ रहा है। ये पिन नंबर 1 पी पॉजिटिव है, इसमें बी पॉजिटिव आना चाहिए इग्निशन स्विच के साथ। तो सबसे पहले यहाँ पे फ्यूज़ चेक करते हैं। इसका वायरिंग डायग्राम भी अभी हमारे पास नहीं है, तो अभी चेक करते हैं कि एक फ्यूज़ को चेक करते हैं। फ्यूज़ को इस तरीके से चेक किया जाता है। अगर एक सिरे से बल्ब ऑन होता है, दूसरे सिरे से बल्ब ऑन नहीं होता है तो वो फ्यूज़ ख़राब है। और अगर दोनों सिरे से बल्ब ऑन नहीं होता है तो वो फ्यूज़ ख़राब नहीं है, वो किसी लाइट का फ्यूज़ है, हेडलाइट का या पार्किंग लाइट का फ्यूज़ है। तो यहाँ पे कोई इग्निशन फ्यूज़ नहीं है, EFI फ्यूज़ है, वो बिल्कुल सही है। तो अभी अंदर चेक करते हैं लेफ़्ट साइड ऑफ द ड्राइवर। यहाँ पे कोई इग्निशन फ्यूज़ नहीं है। तो यहाँ पे इसका जो फ्यूज़ का लोकेशन है अभी दिखाते हैं। ये फ्यूज़ का लोकेशन है इसका। अभी इसको सारे फ्यूज़ को चेक करते हैं। यहाँ पे इसका इग्निशन फ्यूज़ भी है और ECM फ्यूज़ भी है, इंजन फ्यूज़। तो यहाँ से जो थर्ड फ्यूज़ है ये इग्निशन का फ्यूज़ है। और जो तो अभी चेक करते हैं इसका फ्यूज़। यहाँ से तीसरा फ्यूज़ जो है वो
इग्निशियम कोयलों का इग्निशियम इसके ऊपर लिखा है। इसका जो पिन 1 है ये भी पॉजिटिव है और जो पिन 2 है ये इग्नाइटर के लिए यूज़ होता है, लेकिन किसी टोयोटा गाड़ी में ये यूज़ होता है, किसी में यूज़ नहीं होता है। पिन 3 सिग्नल वायर है और पिन 4 ग्राउंड है। लास्ट वाला पिन जो है वो ग्राउंड है। किसी भी टोयोटा कॉइल का यही डायग्राम है। कोई भी टोयोटा गाड़ी हो, 800 गाड़ी हो, 4 पिन का अगर इसमें कॉइल लगा है तो इसका यही डायग्राम है। तो इसका जो फ्यूज़ है, ये फ्यूज़ इसका शॉर्ट हो गया है, उड़ गया है फ्यूज़। तो ये फ्यूज़ इंजन फ्यूज़ है, इंजन फ्यूज़ 10 एम्पायर। तो फ्यूज़ कभी भी अगर जल जाता है या उड़ जाता है तो गाड़ी के अंदर लाजिम कुछ ना कुछ शॉर्ट होगा। खुद बहुत फ्यूज़ कभी भी नहीं उड़ता। तो इसके ऊपर एक अलग वीडियो बनाऊंगा अगर इसका शॉट मिल गया है। अभी फ़िलहाल हम इसको देख लेते हैं। अगर इसका दोबारा फ्यूज़ उड़ गया तो इसका पूरा वायरिंग खोल के इसका जो शॉर्ट सर्किट है उसको निकालेंगे। अभी तो फ़िलहाल गाड़ी स्टार्ट है। तो अभी बिल्कुल गाड़ी स्टार्ट है। अब इसको चेक करते हैं कि पिन 1 में पॉजिटिव आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पिन 1 में पॉजिटिव आना चाहिए। ये पिन 1 है, ये पिन 4 है, इसमें ये ग्राउंड है। इसको पिन 1 चेक करते हैं, ये इसमें पॉजिटिव आ रहा है। तो यही मसला है, यही सब कुछ है। अभी फ़िलहाल गाड़ी स्टार्ट है। दोबारा अगर इसमें कोई इशू आ जाता है तो फिर हम इसको वायरिंग खोल के शॉर्ट पूरा चेक करेंगे, इसको पूरा खोलेंगे।